हेलो स्टूडेंट, टुडे वी आर गोइंग टू सी द लास्ट टू टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर स्टेट्स ऑफ मैटर. द वन इज सरफेस टेंशन एंड अदर वन इज अ विस्कोसिटी. इनफैक्ट दिस बोथ आर द बोथ टॉपिक इनफैक्ट बोथ द थिंग्स सरफेस टेंशन एज वेल एज विस्कोसिटी बोथ आर द कैरेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टी ऑफ द लिक्विड. एज वी स्टार्टेड द प्रॉपर्टी ऑफ अ लिक्विड इन द लास्ट वीडियो ओनली वेर वी स्टडीड वॉट इज वेपर प्रेशर. अंडरस्टूड. अब आज हम लोग पढ़ेंगे द अदर टू प्रॉपर्टी ऑफ अ लिक्विड. वन इज सरफेस टेंशन एंड द सेकेंड वन इज अ विस्कॉसिटी. अंडरस्टूड. स्टार्ट करते हैं फिर विद द डेफिनेशन ओनली ऑफ अ सरफेस टेंशन. सी, सरफेस टेंशन यानी क्या? इट इज द फोर्स एक्टिंग पर यूनिट लेंथ परपेंडिकुलर टू द लाइन ड्रॉन ऑन द सरफेस ऑफ अ लिक्विड इज कॉल्ड सरफेस टेंशन. ओके, सरफेस टेंशन क्या है? द फोर्स एक्टिंग पर यूनिट लेंथ ऑफ अ परपेंडिकुलर यूनिट लेंथ परपेंडिकुलर टू द लाइन ड्रॉन ऑन द सर्फेस ऑफ अ लिक्विड इज कॉल्ड सरफेस टेंशन. अंडरस्टूड. सो वॉट एवर फोर्स होगा ऑन द से एट द सर्फेस लेवल ऑफ एनी पर्टिकुलर लिक्विड दैट इज सेट टू बी द सर्फेस टेंशन. अब वो फोर्स कैसे आता है, हाउ दैट फोर्स इज कम्स, दैट विल गोइंग टू अंडरस्टैंड ओवर हियर. यू कैन सी वन द पिक्चर विच एक्चुअली रिप्रेजेंटिंग दैट फोर्स ऑन द लिक्विड सर्फेस एरिया. अंडरस्टूड. वेयर हियर द टू लेवलिंग्स आर गिवन. वन इज द मॉलिक्यूल इन द बल्क विच डू हैव द बैलेंस फोर्स एंड द मॉलिक्यूल एट द सर्फेस डू हैव द अनबैलेंस फोर्स. अंडरस्टूड. समझ लो ये बीकर है, द कंटेनर इज देयर कंटेनिंग अ वाटर एज अ लिक्विड. ठीक है, अब वाटर है तो ईच एंड एवरी मॉलिक्यूल डू हैव अ फॉर्मूला H2O ओनली. अब सेंटर में इस लिक्विड के परफेक्टली बैलेंस फोर्स है बिकॉज यू नो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक्सर्टेड बाय ईच वाटर मॉलिक्यूल ऑन ईच अदर इनफैक्ट इज रिमेन सेम. आई रिपीट, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डू एक्सर्टेड बाय ईच एंड एवरी मॉलिक्यूल ऑन वन अनदर इट रिमेन सेम ओनली एंड दैट्स वाई देर इज अ प्रेजेंस ऑफ अ बैलेंस फोर्स इन द सेंटर ऑफ द लिक्विड और यू कैन से इन द बल्क ऑफ द लिक्विड. On the other hand, there is a presence of unbalanced force. Okay, the force is not particularly balanced at the surface level of the liquid. Surface level yani at the top level of the liquid. Understood? At the top surface of the liquid. Why that surface is not balanced? That we'll see over here. ठीक है, देखते हैं फिर वो balanced surface and imbalanced force क्यों होता है. See, the surface of a liquid act as a stretch member. In this liquid or in any liquid actually when it kept in a container whatever the molecule do present or a liquid molecule present on the surface which act as a stretch member. ठीक है, the particle in the bulk of the liquid are uniformly attracted in all the direction and the net force acting on the molecule present inside the bulk is zero. Understood? जो भी molecule present होते हैं in the bulk of the solution only, okay, they are uniformly attracted in short you can say they are equally attracted in all the direction. Why they are equally attracted on all the direction? Because whatever force of attraction present in the center of the liquid is same only. Understood? Liquid ke center mein jo force of attraction present hota hai wo same hota hai and that's why that generally the particles of the in the bulk of the liquid are uniformly attracted in all the direction. And the net force acting on the molecule present inside the bulk of the zero, bulk of the liquid is actually zero. Understood? On the other hand, the molecule at the surface, yani you can see over here in the picture where jo bhi molecule honge at the top surface of the liquid, okay, at the surface of the liquid, this molecule experience the attractive force towards the interior of the liquid. Understood? Whatever molecule present on the surface generally experience the force of attraction towards the interior part of the liquid. Yani center mein se force of attraction wahan pe surface molecule pe exert hota dikhega. Understood? In other words, we can say that the force acting on the molecule on the surface are imbalanced. Understood? The force acting on the molecule are imbalanced and therefore the liquid have a tendency to minimize the surface area. Understood? The liquid have the tendency to minimize the surface area. See over here, again we'll go for the picture jahan pe container hai, container mein liquid hai, consider water. A water from the bottom of the container up to the water level or ya fir water layer tak only and only water molecules aate. Understood? But see why the
molecule present in the bulk do have a balance force, because sare dekho, you can see over here the dot horizontally, that dots representing the water molecule. So in liquid, actually whatever the molecule of liquid are there, they are present in the layers. Okay, they generally present in the form of layers, ek layer ke baad dusra, dusre ke baad tisra, tisre ke baad chautha, like that layer form mein rehta hai koi bhi liquid mein molecules. Okay, ab yahan pe jo layer hai एग्जर्ट कर रहा है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑन वन अनदर, अंडरस्टूड, बिकॉज लेयर में एक्चुअली मॉलिक्यूल है, तो मॉलिक्यूल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जर्ट कर रहे हैं ऑन द वन अनदर. इन द सेंटर ऑफ द लिक्विड सारे जो मॉलिक्यूल है एक दूसरे को सराउंडिंग एरिया में हैं, दीज आर ऑफ सेम टाइप ओनली, अंडरस्टूड, द मॉलिक्यूल्स आर ऑफ सेम टाइप के मॉलिक्यूल है, सो डेफिनेटली देर इज अ प्रेजेंस ऑफ सेम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑन ईच अदर, अंडरस्टूड, same type ke molecule, that's why force of attraction exerted on each other will remain same only, understood, that's why it is said to be the presence of a balance force present in the center of the liquid. On the other hand, the molecule which present at the liquid surface area yani kya, jo molecule sabse upar ke layer mein rehte hai wo, okay, the layer of the liquid which present at the top, that is surface area, or you can say surface layer area, understood. So the molecule present on the surface level do have the imbalance force. Imbalance force kyun, kyunki dekho ऊपर वाला हम लोग सरफेस अगर देखें या फिर ऊपर वाला लेयर देखें ऑफ पर्टिकुलर लिक्विड, तो वहाँ पे वो पर्टिकुलर मॉलिक्यूल जो होंगे वाटर के, इट एक्सपीरियंस द टू फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इनसाइड द लिक्विड, इट एक्सपीरियंस द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑफ अ वाटर मॉलिक्यूल ओनली. आउटसाइड द लिक्विड, आउटसाइड के वैसे भी कॉन्टैक्ट है ना उनका, क्योंकि जो भी सरफेस लेवल पे जो मॉलिक्यूल होंगे ऑफ एनी लिक्विड, हियर इट वी हैव कंसिडर्ड द वाटर, समझ लो कि वाटर मॉलिक्यूल है सरफेस लेवल पे, तो इनसाइड द लिक्विड वो एक्सपीरियंस कर रहा है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑफ अ वाटर, आउटसाइड द लिक्विड वो एक्सपीरियंस कर रहा है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑफ अदर पार्टिकल्स. ओके, एटमॉस्फेयर का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जर्ट कर रहा है, एटमॉस्फेयर में डिफरेंट गैस होंगे तो उसका अट्रैक्टिव फोर्स, एटमॉस्फेयर में डस्ट पार्टिकल होंगे, मे बी मॉइस्चर होगा तो उसका अट्रैक्टिव फोर्स, यानी इनसाइड द लिक्विड द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑफ अ वाटर मॉलिक्यूल, आउटसाइड द लिक्विड द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑफ अ अदर एटमॉस्फेरिक स्पीसीज और अदर एटमॉस्फेरिक पार्टिकल, एंड बिकॉज ऑफ दैट रीजन ओनली वी कैन से दैट एट द सर्फेस लेवल द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इज नॉट परफेक्टली बैलेंस, एंड दैट्स वाई द मॉलिक्यूल एट द सर्फेस हैव द इम्बैलेंस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, अंडरस्टूड, इम्बैलेंस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है एंड दैट्स वाई देर इज अ यू नो रिडक्शन इन द सर्फेस एरिया. ठीक है, इम्बैलेंस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, दैट्स वाई देर इज अ रिडक्शन इन द सर्फेस एरिया जनरली. ओके, अब सर्फेस एरिया मिनिमाइज हो गई या फिर रिड्यूज हो गया तो क्या हो जाएगा, सो वहाँ पे एक्चुअली सर्फेस टेंशन फॉर्म हो जाएगा, अंडरस्टूड, सो देर इज अ फॉर्मेशन ऑफ द टेंशन. ओके, बिकॉज ऑफ वॉट द रिडक्शन ऑफ अ सर्फेस एरिया ओनली, एंड दैट इज सेट टू बी द सर्फेस टेंशन. ठीक है, समझ गए व्हाट इज सरफेस टेंशन इज. सो सरफेस टेंशन क्या है, इट इज अ फोर्स एक्टिंग पर यूनिट लेंथ परपेंडिकुलर टू द लाइन ड्रॉन ऑन द सरफेस ऑफ द लिक्विड इज कॉल्ड सरफेस टेंशन. अगर आप देख सकते हैं तो वहां पे एक सरफेस लेवल पर एक हॉरिजॉन्टली लाइन ड्रॉन है, तो जो भी फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है दैट वाटर मॉलिक्यूल फ्रॉम इनसाइड और इंटीरियर पार्ट ऑफ द वाटर मॉलिक्यूल, उसी को सरफेस टेंशन कहते हैं, एंड बिकॉज ऑफ सरफेस टेंशन ओनली. अगर आप कभी भी देखो बच्चों, कोई भी लिक्विड फील करो इन अ ट्यूब, अगर ट्यूब में फील करते हो आप लिक्विड को, ओके, तो आपको एक कर्व दिखाई देगा, एक कर्व दिखाई देगा जहाँ पे सेंटर मॉलिक्यूल ऑफ दैट लिक्विड नीचे की तरफ होंगे एंड दो ऊपर, यू नो कर्व इन द सेंस जो वॉल की तरफ, ट्यूब के वॉल की तरफ जो लिक्विड मॉलिक्यूल होंगे वो लिटिल बिट अपर साइड होंगे एंड जो सेंटर में होंगे वो थोड़े बहुत खींचे हुए होंगे, अंडरस्टूड, सो दैट एक्चुअली बिकॉज ऑफ द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जर्टेड बाय द लिक्विड और मॉलिक्यूल्स ऑफ द लिक्विड फ्रॉम द सेंट्रल पार्ट टू द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन प्रेजेंट ऑन द मॉलिक्यूल ऑफ लिक्विड एट द सरफेस लेवल, अंडरस्टूड, एंड दैट जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो एक्सपीरियंस कर रहा है द मॉलिक्यूल ऑन द सरफेस लेवल, दैट इज सेट टू बी द सरफेस टेंशन. समझ गए सरफेस टेंशन क्या है. ओके, आगे बढ़ते हैं फिर. सरफेस टेंशन की किसके ऊपर डिपेंड है. सी, सरफेस टेंशन इज अ टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी. ओके, सरफेस टेंशन क्या है, इट इज अ टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी. टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड है. व्हेन अट्रैक्टिव फोर्स आर लार्ज, सरफेस टेंशन लार्ज होगा. ओके, अट्रैक्टिव फोर्स अगर लार्ज हो सकता है, डिपेंड अपॉन द मॉलिक्यूल ओनली और द टाइप ऑफ मॉलिक्यूल, द सरफेस टेंशन इज लार्जर. अगर टेम्परेचर, एज आई सेड, द सरफेस टेंशन इज अ टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी, सो वॉट विल हैपन इफ द टेम्परेचर इज इंक्रीजेस, इफ वी इंक्रीज द टेम्परेचर,
काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल इज ऑल्सो इंक्रीजेस, क्योंकि वो टेम्परेचर या फिर वो हीट एनर्जी एब्सॉर्ब करेगा द मॉलिक्यूल प्रेजेंट इन द लिक्विड ओनली. एज अ रिजल्ट इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डिक्रीज. ओके, मॉलिक्यूल एनर्जी एब्सॉर्ब कर लेगा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, यानी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगा, डिक्रीज, एंड दैट्स वाई द सर्फेस टेंशन इज ऑल्सो डिक्रीजेस. अंडरस्टूड गाइज? अगर आपको क्वेश्चन आ गया एग्जाम में अ सरफेस टेंशन इज अ टेम्परेचर डिपेंडेंट प्रॉपर्टी और टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी, एक्सप्लेन. सो यू नीड टू राइट दिस थिंग्स. व्हेन टेम्परेचर इज इंक्रीजेस द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल ऑल्सो इंक्रीजेस, एंड एज अ रिजल्ट द इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द मॉलिक्यूल इज डिक्रीज्ड, एंड दैट्स वाई द सर्फेस टेंशन इज डिक्रीजेस, एंड दैट्स वाई इट इज सेड दैट द सर्फेस टेंशन इज अ टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी. अंडरस्टूड गाइज? सो आई होप कि क्लियर हुआ होगा आइडिया क्या है सरफेस टेंशन. सरफेस टेंशन यानी सिंपली द प्रेशर एक्सपीरियंस बाय द लिक्विड सरफेस मॉलिक्यूल. लिक्विड सरफेस मॉलिक्यूल यानी सबसे ऊपर वाला लेयर वाले जो मॉलिक्यूल्स है वो लिक्विड सरफेस मॉलिक्यूल. ओके, सो वो जो टेंशन एक्सपीरियंस कर रहा है, क्यों? क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जर्ट कर रहा है फ्रॉम द सेंटर ऑफ द लिक्विड ऑन द सर्फेस लेवल, और उसके वजह से द मॉलिक्यूल्स ऑफ द लिक्विड, द मॉलिक्यूल ऑफ लिक्विड विच प्रेजेंट ऑन द लिक्विड सर्फेस या फिर ऑन द टॉप लेयर, दे पुल्ड इनसाइड द सेंटर. वो थोड़े बहुत खींचेंगे इनसाइड द सेंटर ओनली. सो दैट्स वाई द सम प्रेशर इज एक्सर्टेड ऑन द मॉलिक्यूल ऑफ द लिक्विड विच प्रेजेंट ऑन द लिक्विड सर्फेस, दैट इज सेट टू बी द सर्फेस टेंशन. अंडरस्टूड गाइज? आगे बढ़ते हैं, फिर सर्फेस टेंशन का यूनिट देख लेते हैं. द ऐसा यूनिट ऑफ सर्फेस टेंशन इज न्यूटन पर मीटर, N पर M, दैट इज द SI यूनिट ऑफ सर्फेस टेंशन. ओके, आगे बढ़ते हैं फॉर द एप्लीकेशन ऑफ सर्फेस टेंशन. दो एप्लीकेशन है सर्फेस टेंशन के. वन इज क्लिंजिंग एक्शन ऑफ अ सोप एंड डिटर्जेंट. जब भी हम लोग जनरली यूज करते हैं यू नो सोप या फिर डिटर्जेंट टू क्लीन द क्लोथ, अंडरस्टूड, और टू क्लीन द डर्ट और द ऑयल प्रेजेंट ऑन द क्लोथ, तो वो एक्चुअल में किस तरह से इफेक्ट करेगा, दैट विल सी ओवर हियर. सो सर, यहाँ पे सर्फेस टेंशन अप्लाई किया जाता है एक्चुअली टू क्लीन द गारमेंट्स, मीन्स यू कैन से टू क्लीन द डस्ट और द ऑयल प्रेजेंट ऑन द क्लोथ और द गारमेंट्स. अंडरस्टूड? क्या होगा एक्चुअली, जब आप सोप सोल्यूशन या फिर डिटर्जेंट यूज़ करते हैं तो ड्यू टू द लोअर सर्फेस टेंशन सोप सोल्यूशन पेनेट्रेट इन टू द फाइबर. ओके, एज यू यूज द सोप और द पेनेट्रेशन दिस वन डिटर्जेंट, देन सर्फेस टेंशन इज लोअर ओवर देयर. ओके, सर्फेस टेंशन बड़ा, हम लोग टब में अगर वाटर रखेंगे या फिर सोप सोल्यूशन बनाएंगे या फिर डिटर्जेंट सोल्यूशन बनाएंगे, अंडरस्टूड, अ सोल्यूशन ऑफ डिटर्जेंट, तो क्या हो जाएगा कि सर्फेस टेंशन जनरली लोअर रहेगा क्योंकि हमने सर्फेस एरिया बढ़ा दी. अंडरस्टूड? दैट्स वाई सोप सोल्यूशन पेनेट्रेट इन टू द फाइबर. बिकॉज ऑफ दैट रीजन क्या होगा, द सोप सोल्यूशन विल पेनेट्रेट इन टू द फाइबर. फाइबर में चला गया तो डेफिनेटली वो क्या होगा, इट एक्चुअली सराउंड्स द ऑयल सब्सटेंस एंड वॉश इट अवे. अंडरस्टूड? सो वॉट एवर डिटर्जेंट और द ऑयल जब फाइबर में एंटर होगा, पेनेट्रेशन होगा, एंड देन इट सराउंड्स द ऑयल पार्टिकल्स विच प्रेजेंट ऑन द फाइबर ओनली, एंड देन इट वॉश इट अवे. अंडरस्टूड? सो सर्फेस टेंशन प्ले द इंपॉर्टेंट रोल एक्चुअली फॉर द क्लिंजिंग एक्शन ऑफ अ सोप एंड डिटर्जेंट ऑन द क्लोथ. सेकेंड वन इज वॉट, इफिकेसी ऑफ टूथपेस्ट. द यू नो द इंपॉर्टेंस ऑफ टूथपेस्ट, माउथ वॉशेज एंड द नेजल ड्रॉप इज ऑल्सो ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ अ सब्सटेंस हैविंग लोअर सर्फेस टेंशन. ठीक है, सो वॉट एवर इफिकेसी ऑफ अ टूथपेस्ट, यानी यू नो वॉट इफिकेसी, यानी क्या कह सकते हैं हम लोग, जैसे द यूजफुलनेस ऑफ द टूथपेस्ट इवन माउथ वॉशेज और द नेजल ड्रॉप इज इंक्रीजेस बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ सम सब्सटेंस कंटेन्ड बाई दिस कंपाउंड लाइक टूथपेस्ट, माउथ वॉश और नेजल ड्रॉप, विच लोअर द सर्फेस टेंशन. सर्फेस टेंशन लोअर करते हैं, दैट्स वाई द एक्शन ऑफ दोज टूथपेस्ट इवन माउथ वॉशेज एंड नेजल ड्रॉप विल बी इंक्रीजेज. अंडरस्टूड? सो दीज आर द टू इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन ऑफ अ सर्फेस टेंशन. सो गाइज, सर्फेस टेंशन विद द हेल्प ऑफ अ डायग्राम यूनिट टू एक्सप्लेन प्रॉपरली प्रिपेयर कर लेना अलॉन्ग विद द यूनिट. यूनिट इज न्यूटन पर मीटर. And the applications are there, two application, cleansing action of a soap and efficacy of toothpaste, mouthwash and nasal drop will be increased due to this surface tension. Understood guys? तो ये एक और property हमने complete कर ली of a liquid component or a liquid molecule. अब last property देखते हैं, that is viscosity. Okay, viscosity के लिए क्या, actually viscosity क्या है? See, viscosity measure the magnitude of internal friction in a liquid. अंडरस्टूड? द मैग्नीट्यूड ऑफ इंटरनल फ्रिक्शन इन अ लिक्विड. सी गाइज, अगर आप वाटर को या फिर कोई भी लिक्विड को फ्लो होता देखेंगे, जनरली लिक्विड फ्लो इन द फॉर्म ऑफ अ लेयर्स ओनली. अंडरस्टूड? लिक्विड
जनरली कब जब फ्लो होगा तो क्या करेगा, वो एक लेयर के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, लाइक दैट इन द फॉर्म ऑफ अ लेयर ओनली द लिक्विड फ्लोज. अंडरस्टूड? जब आप कभी भी कोई लिक्विड फेंकते हो, इफ़ यू थ्रो द वाटर ओके ऑन द सर्फेस ऑफ अर्थ ओनली, तब क्या होगा, एक लेयर होगा वाटर मॉलिक्यूल का जो डायरेक्टली इन कॉन्टैक्ट विद द अर्थ सर्फेस. अंडरस्टूड? उसके ऊपर वाला लेयर डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में नहीं है अर्थ सर्फेस के. सो अट्रैक्टिव फोर्स विच एक्सर्टेड बाई द अर्थ ऑन द दैट सेकेंड लेयर विल बी लिटिल बिट लेसर कम्पेयर टू द फर्स्ट लेयर, क्योंकि फर्स्ट लेयर तो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होगा. सेकेंड लेयर डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नहीं है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा. अगर थर्ड लेयर की बात करें, ऊपर वाले लेयर की, देन लेस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक्सर्टेड बाई दी अर्थ सर्फेस ऑन दैट थर्ड लेयर. फोर्थ लेयर में और थोड़ा सा कम होगा, फिफ्थ लेयर में और थोड़ा सा कम होगा, लाइक दैट जैसे जैसे लेयर ऊपर चले जाएंगे फ्रॉम द अर्थ सर्फेस द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन विल बी लेसर. अंडरस्टूड? बट क्या होगा, दैट फोर्स ऑफ अट्रैक्शन विच एक्सर्टेड बाई दी अर्थ ऑन दी, और यू कैन से एनी सॉलिड सर्फेस ऑन दी लेयर्स ऑफ द लिक्विड, वो फ्लो करने के लिए ऑफ दैट लिक्विड और लिक्विड को फ्लो करने के लिए रिस्ट्रिक्ट करेगा. एंड दैट इज एक्चुअली सेड द दैट इज एक्चुअली यू नो कंसिडर एज अ विस्कोसिटी. तो विस्कोसिटी क्या है, इट जनरली मेजर्स द मैग्नीट्यूड ऑफ इंटरनल फ्रिक्शन इन अ लिक्विड, क्योंकि लिक्विड लेयर में चला जाएगा तो एक दूसरे में फ्रिक्शन होता रहेगा, फ्रिक्शन में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अप्लाई कर किया जाएगा विच इज़ गिवन बाय द सॉलिड सर्फेस, और यू कैन से अर्थ पे होगा तो अर्थ सर्फेस पे, अर्थ इज ऑल्सो अ सॉलिड सर्फेस. सो वो जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है between the successive layers of the liquid is actually said to be the viscosity. वो actually proper definition है. देखो, explain करता हूँ मैं viscosity क्या है. When a liquid flows, the layers of molecule in the immediate contact of the fixed surface remains stationary. समझ रहे हैं ये क्या है, when a liquid flows, कोई भी liquid flow होता है तो layer of a molecule इन द इमीडिएट कॉन्टैक्ट ऑफ अ फिक्स सर्फेस, यानी जो मॉलिक्यूल का लेयर है और लेयर ऑफ अ लिक्विड मॉलिक्यूल विच इज़ डायरेक्ट इन कॉन्टैक्ट विद द सॉलिड सर्फेस, ये जनरली रिमेन स्टेशनरी, यानी वो फिक्स रहेगा ओके वो जनरली फ्लो नहीं होगा. सब्सिक्वेंट लेयर स्लिप्स ओवर वन अनदर, सब्सिक्वेंट लेयर यानी उसके ऊपर वाले जो लेयर है से एक दूसरे के ऊपर यू नो स्लिप्स होते जाएंगे, सेकेंड लेयर, उसके बाद थर्ड लेयर, फोर्थ लेयर, फिफ्थ लेयर, ऐसे ऐसे एक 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 स्लिप होता जाएगा. अंडरस्टूड? रिजल्टिंग इन द फ्रिक्शन बिटवीन द लेयर्स, और बिकॉज ऑफ दैट यू नो द ट्रैवलिंग, और बिकॉज ऑफ दैट फ्लो ओनली ऑफ वन लेयर ऑन द सेकेंड, सेकेंड टू थर्ड, थर्ड टू फोर्थ, देर इज अ फ्रिक्शन विल बी यू नो कॉजिंग बिटवीन द लेयर्स ओनली. सो वॉट इज विस्कोसिटी? विस्कोसिटी इज द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द सक्सेसिव लेयर्स ऑफ अ फ्लोइंग लिक्विड. Force of friction between the successive layers, एक दूसरे you know the layers which is closer to each other, उन दूसरों के बीच में, इन दोनों layers के बीच में whatever force of friction होगा of a flowing liquid only, that is said to be the viscosity. Understood? उसको कहेंगे viscosity. Let's understand this viscosity with the help of a diagram only. समझ लो ये tube है, एक tube है central, center of the tube okay, या फिर tube only, और जिसमें कि वाटर मॉलिक्यूल फ्लो हो रहा है, लिक्विड मॉलिक्यूल कंसिडर करेंगे, वाटर मॉलिक्यूल फ्लो हो रहा है. अब यहाँ पे देखो, व्हेन अ लिक्विड फ्लोज इन अ सॉरी लिक्विड फ्लोज थ्रू अ लिक्विड थ्रू अ ट्यूब, द सेंट्रल लेयर हैज हाईएस्ट वेलोसिटी ओके. जो सेंट्रल लेयर होगा लिक्विड का वो हाईएस्ट वेलोसिटी होगा, उसकी स्पीड सबसे ज़्यादा होगी. क्यों? क्योंकि वहाँ पे अट्रैक्टिव फोर्स एक्सर्टेड बाय द वॉल्स ऑफ द ट्यूब विल बी लेसर. Understood? On the other hand, the layer along the inner wall of the tube remains stationary. The layer along the inner wall of the tube remains stationary. जो inner wall of the tube से exactly attached है the layer of the liquid, वो एक perfectly stationary रहेंगे okay? या फिर वो slow velocity will be less. क्यों? क्योंकि direct contact है stationary surface से, stationary surface या फिर solid surface से direct contact है, तो force of attraction वो exert करेगा on the liquid, and that's why they remains जनरली स्टेडी, या फिर फ्लो रेट ऑफ फ्लो विल बी लेस. अंडरस्टूड? ऑन दी अदर हैंड, सेंट्रल मॉलिक्यूल जो है वो तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम एग्जर्ट करेगा, एंड दैट्स वाई दे डू हैव द हाई वेलोसिटी. अंडरस्टूड? दिस इज अ रिजल्ट ऑफ अ विस्कोसिटी ऑफ अ लिक्विड. वो जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जर्ट करता है ऑफ एनी पर्टिकुलर सॉलिड सर्फेस
on the layers of the liquid, or and because of that reason only the layers of the liquid do experience the force of friction only. Understood? So that is said to be the viscosity. So with the help of a diagram only you can understand that the term viscosity is, क्योंकि ये ट्यूब है और ट्यूब में वाटर समझो फ्लो हो रहा है, 1 2 3 4 5 लेयर्स, सो नंबर ऑफ लेयर्स आर देयर. सो जो सेंट्रल पार्ट ऑफ द लेयर हैविंग हाई वेलोसिटी, जो एरो बताया है वहाँ पे, जो वी यू नो एरो है, सो दैट इज रिप्रेजेंटिंग द विस्कोसिटी, दिस वन वेलोसिटी, वेयर वेलोसिटी ऑफ द सेंटर इज हायर. और जो एग्जैक्टली ऊपर वाला ट्यूब का लेयर, जो सके जो लेयर है फर्स्ट, एंड नीचे वाला पोर्शन दैट इज सॉलिड सरफेस, और जो फर्स्ट लेयर है फ्रॉम द लोअर एंड एंड फ्रॉम द अपर एंड, दोनों का फोर्स या फिर फ्लो सॉरी लेस है. वाई? बिकॉज डायरेक्टली कॉन्टैक्ट विद द सॉलिड सर्फेस. अंडरस्टूड गाइस? सो दिस इज ऑल अबाउट द विस्कोसिटी. अंडरस्टूड? विस्कोसिटी क्या है? जो फ्रिक्शन होता है बिटवीन द लेयर्स, और फोर्स ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द लेयर्स इज सेट टू बी द विस्कोसिटी. अंडरस्टूड? जिसकी विस्कोसिटी कम उसकी फ्लुइडिटी ज़्यादा होगी, बट ऑब्वियस, एंड जिसकी विस्कोसिटी ज़्यादा उसकी फ्लुइडिटी कम. जैसे वाटर और ऑयल का कंपैरिजन करें हम लोग, तो कौन किस सब्सटेंस की विस्कोसिटी ज़्यादा होगी? बट ऑब्वियस ऑयल की विस्कोसिटी ज़्यादा होगी. जो ऑयल के लेयर्स होंगे, ऑयल के मॉलिक्यूल्स होंगे, एंड उनके लेयर्स द मॉलिक्यूल्स हैं उनके में के बीच में फोर्स ऑफ फ्रिक्शन ज़्यादा होगा. ऑन दी अदर हैंड वाटर में के जो मॉलिक्यूल है और उनके लेयर्स है उसमें फोर्स ऑफ फ्रिक्शन लिटिल बिट लेसर होगा कंपेयर टू दी ऑयल सब्सटेंस ओनली. अंडरस्टूड? नेक्स्ट, द विस्कोसिटी इज अगेन अ टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी. ओके, विस्कोसिटी भी टेम्परेचर डिपेंडेंट प्रॉपर्टी है, लाइक दैट ऑफ सरफेस टेंशन. हियर द विस्कोसिटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर. विस्कोसिटी टेम्परेचर इनवर्सली प्रोपोर्शनल है. ठीक है, विस्कोसिटी टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड है, नो डाउट अबाउट दैट, बट विस्कोसिटी इज ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द मॉलिक्यूलर साइज एंड शेप. ओके, मॉलिक्यूलर साइज एंड शेप, यानी मॉलिक्यूल के साइज के ऊपर शेप के ऊपर विस्कोसिटी डिपेंडेंट है. ठीक है, लार्जर मॉलिक्यूल हैव मोर विस्कोसिटी देन द स्फेरिकल मॉलिक्यूल और द लोअर मॉलिक्यूल. जितने बड़े मॉलिक्यूल विस्कोसिटी उतनी ज़्यादा, जितने स्मॉलर मॉलिक्यूल इन टर्म्स ऑफ अ साइज विस्कोसिटी उतनी कम. अंडरस्टूड? ओके, आगे बढ़ते हैं फिर. द ग्रेटर द विस्कोसिटी स्लोअर इज द लिक्विड फ्लो. जो मैंने एक्सप्लेन किया कि विस्कोसिटी ज़्यादा फ्लो फ्लुइडिटी विल बी लेसर, एंड विस्कोसिटी अगर लेस है तो फ्लुइडिटी मोर. फॉर एग्जाम्पल ऑयल एंड वाटर, ऑयल में ऑयल एंड वाटर के कंपेरिजन में ऑयल की विस्कोसिटी ज़्यादा तो फ्लुइडिटी उसकी क्या होगी, रेट ऑफ फ्लो लो होगा, एंड वाटर की विस्कोसिटी कम तो रेट ऑफ फ्लो विल बी हायर. Understood guys? Next is unit of viscosity. See, viscosity is expressed in terms of a coefficient of viscosity that is said to be the eta. Understood? So that the symbol is said to be eta. The viscosity is expressed in terms of coefficient of viscosity, and that is nothing but the denoted by eta sign. Okay, so SI unit kya hai? The SI unit of viscosity is newton second पर मीटर स्क्वायर. ओके, न्यूटन एस यानी सेकंड पर मीटर स्क्वायर. एंड इन सीजीएस सिस्टम द ईटा इज मेजर्ड इन पॉइज. ओके, इन सीजीएस सिस्टम द ईटा इज मेजर्ड इन पॉइज. व्हाट इज पॉइज? सी द रिलेशनशिप ऑफ पॉइज. वन पॉइज इज इक्वल टू 1 ग्राम पर सेंटीमीटर पर सेकंड. ओके, वन पॉइज इज इक्वल टू 1 ग्राम पर सेंटीमीटर पर सेकंड, विच इज ऑल्सो इक्वल टू 10^-1 किलोग्राम पर मीटर पर सेकेंड. ओके, वन पॉइज यानी कितना? 1 ग्राम पर सेंटीमीटर सेंटीमीटर इनवर्स सेकेंड इनवर्स, दैट इज इक्वल टू 10^-1 किलोग्राम मीटर इनवर्स सेंटीमीटर सेकेंड इनवर्स. अंडरस्टूड गाइज? सो ये है ओवरऑल टॉपिक ऑफ विस्कोसिटी एज वेल एज दी सरफेस टेंशन. यहाँ पे हमने ये चैप्टर कंप्लीट कर लिया. इस चैप्टर में बच्चों हमने पढ़ा क्या है? हमने पढ़ा है टोटली द स्टेट्स ऑफ मैटर, जिसमें हमने फोकस किया 1 गैसियस स्टेट एंड देन आफ्टर लिक्विड स्टेट. सॉलिड स्टेट बचा है. सॉलिड स्टेट विल गोइंग टू लर्न इन 12th स्टैंडर्ड में एक स्पेसिफिक एक पूरा चैप्टर है सॉलिड स्टेट. आपको चैप्टर नंबर 1 ही रहेगा इन केमिस्ट्री 1, तो आपको वो मिल जाएगा. ऑल द थिंग्स रिगार्डिंग सॉलिड स्टेट यू विल बी गोइंग टू अंडरस्टैंड इन 12th स्टैंडर्ड ओनली. थैंक यू.